दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमारे डिस्प्ले पर फिंगरप्रिंट लॉक लगा है। सिंपली दोस्तों अपना फिंगर लगाएंगे और ये तुरंत ओपन हो जाएगा। हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Redmi K50i मोबाइल में अगर यहाँ डिस्प्ले पर फिंगरप्रिंट लॉक लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे। जैसे कि दोस्तों आपको पता है इस फ़ोन में बटन्स पे दोस्तों बटन पे हमारे फिंगरप्रिंट दिया गया है लेकिन स्क्रीन पर नहीं दिया गया है। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे दोस्तों आप जो है 100% अपने डिस्प्ले पर यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक लगा पाएंगे। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सिंपली दोस्तों सबसे पहले मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना होगा, ठीक है। और जैसे ओपन हो जाएगा स्क्रॉल डाउन करके नीचे को आना है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे पासवर्ड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे स्क्रीन लॉक वगैरह का ऑप्शन मिलेगा, तो स्क्रीन लॉक पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों जो भी आपने स्क्रीन लॉक बना के पैटर्न वगैरह रखा है उसे डाल देना है। और यहाँ पे दोस्तों टर्न ऑफ स्क्रीन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और जैसे क्लिक कर देंगे दोस्तों यानी आपको सभी लोग यहाँ से हटा देना है, ठीक है। टोटल लॉक हटा देना है। अब यहाँ से बैक चले जाएंगे। अब दोस्तों आपको करना क्या है, दोस्तों हर फोन में देख लीजिए एक थीम के नाम से एप्लीकेशन मिलता है हर रेडमी मोबाइल में। तो थीम्स को खोज के उसको ओपन करना है। और जैसे ओपन हो जाएगा सर्च बार पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको जो है एक कीवर्ड यहाँ पे डालना है, ठीक है। वो कीवर्ड हमने लिख के रखा है यहाँ पे दोस्तों देखेंगे न्यू OXY इरा, ठीक है। ये दोस्तों लिख के सर्च कर देंगे, यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे और यहाँ ऊपर ही दोस्तों देखेंगे जो है ये पहला थीम आ जाएगा, इस पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों जो है प्रीमियम का ऑप्शन मिलेगा, आप प्रीमियम पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। और जैसे डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों इसी हिसाब का आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे ये सभी पे दोस्तों इस तरह से सभी पे दोस्तों टिक लगा होगा, आपको सभी पे अनटिक कर देना है। ओनली वन दोस्तों एक स्क्रीन लॉक पे दोस्तों लगा के टिक रहने देना है, ठीक है। यानी दोस्तों ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट जो है हमें सिर्फ लॉक स्क्रीन पे यूज करना है, ठीक है। तो अब दोस्तों आपको अप्लाई कर देना है और जैसे दोस्तों अप्लाई कर देंगे थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है। दोस्तों ये सक्सेसफुली हमारा अप्लाई हो चुका है, यहाँ से बैक चले जाएंगे। अब दोस्तों हम बैक आ गए, अपने पावर बटन को दबाएंगे यानी बंद करेंगे और फिर से दबाएंगे। यहाँ पे दोस्तों देखेंगे हमारा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक लगा है। सिंपली दोस्तों अपना फिंगर यहाँ पे लगाएंगे और ये सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आप चाहते हैं और सिक्योर करना तो चाहे तो अपना फेस लॉक भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।